बर्तमान बड़ खबर जहाँकि पानीपाग को नहीं तेज पानीपाग को नहीं नुआ अपडेट सेपटे लघुचाप आउ एपटे ओडिशा छुईला मौसुमी वायु आगामी 2 दिन मध्य सारा राज्य में अग्रसर तातरू मिला आश्वस्ति आगामी 5 दिन पर्यंत एसबू जिले में प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी कला पानीपाग विभाग। तेज जाना संपूर्ण डिटेल्स इनफर्मेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांगसाथी मानकु वीडियोटी को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ वीडियो देखुछंती पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुबा बेल आइकन को बज रखतांतु। तेबे राज्य को अग्रसर है दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु आज दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु मालकानगिरी जिलार अधिकांश अंचल कोरापुट एवं गजपति जिलार किछि अंचल को अग्रसर होइछि बोली आंचलिक पानीपाग विभाग सूचना दैछे। तेबे आगामी 2 दिन मध्य सारा ओडिशा अग्रसर हेबा पई पाग संपूर्ण अनुकूल रहितबा बेले पानीपाग विभाग पक्षरु यह कह जाइछे। तेबे राज्य में लगी रहिबो वर्षा खबर अनुसार मौसुमी अग्रसर पई पाग संपूर्ण अनुकूल थिबा पानीपाग विभाग एक प्रकार सूचना दैथिला। तेबे राजधानी किछि स्थान में वर्षा होउथा बेले किछि स्थान में कोहला पाग होइछे जाहाकु देखि मौसुमी आगमन हेबो बोली कहा जाउछे। तेबे प्राक मौसुमी प्रभाव में भुवनेश्वर विभिन्न स्थान में वर्षा आरंभ होइछे। अन्यपटे आज 11 जिले में वर्षा नहीं सतर्कता दैछि पानीपाग विभाग। खोर्धा भुवनेश्वर जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा भद्रक रायगड़ा गजपति गंजाम नवरंगपुर कलाहांडी और पुरी आदि जिला को हाई अलर्ट जारी कर जाइछे। तेबे वर्षा प्रभाव तातुरु सामान्य त्राही मिलिथिबा मध्य कहा जाउछे। एभली पाग आगामी 5 दिन पर्यंत लागि रहबो बोली पानीपाग विभाग सतर्क सूचना जारी करिछे।